अरे बेटी वो देखो, अमीर लड़का आ रहा है। पापा देखो मेरा दूल्हा आ गया है, ये कितना अमीर है। हाय। अरे पापा देखो वो हाय बोल रहा है उसके पास, चलो जल्दी जल्दी चलते हैं, मुझे शादी करनी है उससे। अरे बॉस आराम से बैठो इधर। अरे नहीं पापा वो देखो, वह तो लूला लंगड़ा है, वह तो साल ही नहीं सकता, मुझे शादी नहीं करनी उस लंगड़े से। प्लीज पापा कुछ करिए आप जल्दी से, मेरी शादी इससे मत करवाइए। अरे बताओ तुम दोनों में से कौन करेगा मुझसे शादी? अरे मैं नहीं करूँगी तुम जैसे लंगड़े से शादी, वैसे भी तुम्हारी वीडियो को कोई लाइक और सब्सक्राइब नहीं करते। मैं करूंगी आपसे शादी। देखो मैं गरीब हूँ, लेकिन आप मुझसे शादी करोगे तो मैं आपको पूरे जिंदगी भर ख्याल रखूंगी। हाँ मैं करूँगा शादी। अरे सर ये लो आपका पैसा आ गया। अब सच बताने का टाइम आ गया है। ये देखो मैं लंगड़ा नहीं हूँ, मेरे पास बहुत सारा पैसा है और तुम लोग लालची हो। तुमसे कौन करेगा शादी? मैं करूँगा गरीब से जो दिल के बहुत अच्छी है। और देखना यह लोग हमारे वीडियो को